الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وشفيعنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى صلاة محمد وعلى محمد زاد بقري لنا 15 منٹ ان شاء الله سمعنا پروردگار عالم کا صدائے مبارک ہے اے میرے شان یہ ہدایت کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے اور دنیا و آخرت کا اختیار ہمارے ہی ہاتھوں میں ہے ایسے ہی آپ ذرا ہنستے ہوئے اور مسکراتے ہوئے جملے میں رسول ہیں کچھ فضائل کا جملے ہیں اور اس کے بعد کچھ علی کی ذات سے ہمیں اور آپ کو جو درس لینا چاہیے بس ایک بات ہو اور دو تین باتیں فضائل اور گفتگو سمجھ سب سے پہلے میں آپ تمام حضرات کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں انتہائی مشہور تاریخ وہ تاریخ جس میں کائنات کا مشہور شاہ مولا کائنات امیر المومنین علی بن ابی طالب ایسی تاریخ ہے وہ تاریخ کہ جس میں فاطمہ بنت اسد خانہ کعبہ کے قریب جانے اللہ کی بارگاہ میں بہتی ہے اے میرے پروردگار اس بیت کا واسطہ بیت کے بیمار ابراہیم و اسماعیل کا واسطہ اور اس بچے کا واسطہ جو میرے شکم میں میری مشکل کو آسان کرتا ہے علی بس توجہ دکھانا ہے آپ جتنی جلدی توجہ دے لیں گے اتنی جلدی میں آگے بڑھوں فاطمہ بنت اسد نے کیا کہا اے میرے پروردگار اس بیت کے بیمار یعنی ابراہیم و اسماعیل کا واسطہ اور اس کے بعد کہا کہ اس بچے کا واسطہ جو میرے شکم میں ہے میری مشکل کو آسان کر دے بس یہی جملہ آخری جملہ یہ تھا اس بچے کا واسطہ جو میرے شکم میں ہے اس بچے کا واسطہ جو میرے شکم میں ہے میری مشکل کو آسان کر دیا روایت کے فکرے کیا ہے متفق علیہ بات کہ ادھر فاطمہ بنت اسد نے اپنے شکم میں موجود بچے کا واسطہ دیا ادھر خانہ کعبہ کی دیوار میں دریا در بن گیا یہ میں کیوں بتا رہا ہوں مقصد کیا ہے فاطمہ بنت اسد یہ پیغام دینا چاہ رہی ہے کہ دیکھو علی شکم میں موجود ہے علی ہمارے شکم میں ہے مگر شکم میں رہنے کے باوجود علی ماں کی مشکل کو حل کر رہے ہیں علی ماں کی مشکلات کو دور کر رہے ہیں اب ایک جملہ کہہ دو جو ماں کو مشکل سے نجات دے سکتا ہو نہیں نہیں اگلا جملہ کہو جو ام کی مشکل کے لیے راستہ بنا سکتا ہو مشکلات کو دور کر سکتا ہے شکم میں رہ کر اور دنیا میں آنے کے بعد امت کو مشکلات سے نجات بھی دلا سکتا ہے اور علی کی شان ہی بڑی بڑھتی ہے ماں کے شکم میں ہے تو نیا در بن رہا ہے بڑے ہوئے فتح خیبر کیا تو فتح خیبر میں جب خیبر کو اکھاڑا تو پھر علی نے پھر دروازہ بنایا یہ علی بتانا یہ چاہتے ہیں کہ جو نئے نئے راستے بنانا جانتا ہے وہ صراط مستقیم پر چلانا جانتا ہے یہ وہ امام ہے کہ جسے سلسلے امامت کا مرتبہ مقتدا کہا جاتا ہے ہم وہ امام ہیں جن کو مانے بغیر تمہیں جنت نہیں مل سکتی ہم تمہارے لیے راستہ بنا بھی سکتے ہیں راستہ بتا بھی سکتے ہیں راستہ دکھا بھی سکتے ہیں راستے پہ چلا بھی سکتے ہیں جہنم سے بچا بھی سکتے ہیں جنت دلا بھی سکتے ہیں یہ علی بتا رہے ہیں اور آپ دیکھیں کہ 3 دن کے بعد مولا کا 3 دن کے بعد رسول اکرم ہے بس ایک دو جملے اور اس کے بعد ایک پیغام 3 دن کے بعد رسول اکرم ہے اب جیسے ہی خوشبو رسالت کو علی نے محسوس کیا جو آنکھیں بند تھیں علی نے اپنی ان آنکھوں کو کھول دیا اور نبی نے
बांट रहे हैं, और जो बाबे मदीनतुल इल्म हो वो इल्म नहीं बांटेगा तो क्या बांटेगा। अली का जो भी इल्म है वो रसूल से लिया है। सैयद पैगंबर ने कहा मैंने अपने इल्म को तुमसे मखसूस कर दिया। अब अली ने इल्म क्या किया? अब देखिए दुनिया में आए थे इसलिए बस आखिरी बात दो तीन मिनट और उसके बाद दुआइयां बन जाओ। अब जैसे ही अली दुनिया में आए पहला दर्स क्या दिया? आप देखें जिंदगी में आने के बाद अली की जिंदगी का सबसे बड़ा मिशन रहा है कि कोई मर्द मोमिन मुसीबत का शिकार ना बने। खुद मौलाए कायनात की ये हदीस मैंने जाफराबाद में पढ़ी, उस हदीस को नकल कर दूं। आपने फरमाया अतलबु मिन नफ्सी बिअन युक़ालु नबी मुमिनी वला उशारिकु मकालिद दिन। मौलाए कायनात कहते हैं क्या मैं अपने नफ्स के लिए अपने लिए इस बात को पसंद करूंगा कि मुझे दुनिया अमीर मोमिनीन कहे और मैं लोगों की मुश्किलात का उनका शरीक ना बनूं। यानी अली बताना चाहते हैं कि अगर मोमिन कोई मुसीबत ज़दा होता है तो वो मोमिन नहीं होता, मोमिन के साथ साथ अमीर मोमिनीन भी उसकी मुसीबत में शरीक रहते हैं। अब आप समझ लीजिए कि जब अली के साथ जब अली शरीक हो जाते हैं मोमिन के साथ तो फिर जो अली के मानने वाले हैं उनको मोमिनों की दिल मोमिनों के दिलों के अंदर जो हाजतें हैं उन हाजतों की हाजत पूरा करना चाहिए, उनकी मुश्किल कबूल करना चाहिए। हमारी ये जिम्मेदारी बनती है आज की इस 13 रजब की तारीख में विलायत अली की मजबूत तारीख में अहद करें कि मौला हम आपके मानने वाले हैं, हमारे होते हुए किसी मर्द मोमिन को तकलीफ नहीं पहुँच सकती। बस यही पैगाम है, हमारे होते हुए किसी मर्द मोमिन को तकलीफ नहीं पहुँच सकती। मैं जुमला कह रहा हूँ अली आए इसीलिए हैं दुनिया के किसी मोमिन को तकलीफ ना हो। नहीं जुमला बदल दूं, काबे का दर टूटा ही इसलिए है कि मोमिन का दिल टूट नहीं पाए, मोमिन का दिल ना टूट नहीं पाए। ये अली का पैगाम है और यही वजह है वो मर्द मोमिन नहीं है। जबानी तौर से अगर वो अपने आप को मर्द मोमिन समझ रहा है तो समझे जिसका दिल दूसरे बरादर मोमिन के लिए साफ नहीं है। बस ये पैगाम एक मिनट मिनट और उसके बाद दोबारा बता दबाते हुए वो इंसान मोमिन नहीं हो सकता जिसका दिल दूसरे बरादरे मोमिन के लिए साफ ना। जो अली की दानी में वही है, अली भी यही कह रहे हैं, आपने बराबर सुना हुआ है, फजाइल में नहीं जाना मना है, तो बराबर सुना हुआ है कि लोग आए पैगंबर की खिदमत में और आने के बाद बिलाल की शिकायत है। क्या कहा? या रसूलल्लाह हमारा पाने हैं बिलाल का मकसद ठीक नहीं है, मकसद ठीक ये क्या ये तकबुर। एक इंसान को अली समझना दूसरे बरादर मोमिन के लिए दिल का साफ ना होना ये वही है। एक गिरोह आता है कहता है यार हमारे पास मखरज है, बिलाल हबश के रहने वाले के पास मखरज नहीं है, ये शीन नहीं कहते अशहदों के बजाय असहदों कहते हैं। तवज्जो चाहता हूं, रसूल समझ गए कि जिसके बारे में ये कह रहे हैं वो बिलाल उसका जिस्म से आ है मगर दिल से आ नहीं है, और ये जो कहने वाले हैं ये भले से बोले हो मगर इनका दिल से आ है। पैगंबर ने जुमला कहा तुम क्या समझते हो बिलाल असद को कहता है? नहीं, बिलाल सीन कहता है खुदा सीन सुनता है, बिलाल सीन कहता है खुदा सीन सुनता है। ये पैगंबर ने उसके बाद क्या कहा? कहा या रसूल अल्लाह हम में से किसी को बना कर देखा दे मुअज्जिने इस्लाम अगर कोई रहेगा तो बिलाल रहेगा। मफहूम क्या है कहने का? पैगंबर क्या दर्श देना चाह रहे हैं? मौलाए कायनात ने अपनी जिंदगी में क्या दर्श दिया? जो दर्श मौलाए कायनात ने दिया वही दर्श मौलाए कायनात से पहले पैगंबर ने दिया। या रसूलल्लाह आपने बिलाल को हटाया कभी? अच्छे अच्छे मतलब वाले लोग मौजूद थे? कहा नहीं, ये जो आए हैं जो बिलाल को हटाने की बात कर रहे हैं इनका दिल बिलाल के लिए साफ नहीं है। तवज्जो चाहता हूं, इनका दिल बिलाल के लिए साफ नहीं है, और जब बिलाल के लिए दिल साफ नहीं है तो मैं इन्हें मुअज्जिने इस्लाम नहीं बना सकता। तवज्जो चाहता हूं, मैं उन्हें मुअज्जिने इस्लाम नहीं बना सकता। बस अपने बच्चों से अपने साथियों से अपने बुजुर्गों से जुड़ा कह रहा हूं हम और आप सबके सब जहां इस्लाम का फॉलोअर है जहां इस्लाम के मानने वाले हैं वही हमारी जिम्मेदारी ये भी बनती है कि इस्लाम की तब्दील दूसरों तक करें, इस्लाम को दूसरों तक पहुंचाएं। यानी हमें इस्लाम के कवानीन पर अमल भी करना है और इस्लाम के कवानीन को अच्छी अच्छी बातों को दूसरों तक पहुंचाना भी है। इसी का नाम अमर बिलमारूफ है, इसी का नाम नहीं मुनकर है। लेकिन आप देखें पैगंबर ने बताया कि मुअज्जिने इस्लाम भी अगर दिल का साफ ना हो तो हम उसे मनाना पसंद नहीं करते। बस यही पैगाम है, आखिरी जुमला, हम मुअज्जिने इस्लाम भी उसे मनाना पसंद नहीं करते जिसका दिल दूसरे बरादर मोमिन के लिए साफ नहीं हो।
दुनिया से रुखसत हो चुके हैं बड़े अल्लाह, उन सब के तमाम गुनाह मेरे कबीला में शामिल आपको बख्श रहे हो बड़े अल्लाह। हमारे कायनात की इस तारीख है बिलादत की, इस तारीख है मसूद के सदके में जो बीमार है उन सबको शिफाए पानी को आजी मारे बड़े अल्लाह। हमारे कायनात की इस तारीख है बिलादत का वास्ता है जो मखलूस है उनके अर्ज़ किया जा रही है जो हमसे बिछड़ चुके हैं उन सबको जमाए वाले जमाए मासूमीन में जमाए जाए बारे लहा जमाने के इमाम का वास्ता हमारे का रुबा बरकत इनायत फरमा हमारे जिस पर वो सहत अता फरमा बारे लहा मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता उन मदारों की इस मुख्तसर सी महफिल मुसब्बत को इस मुख्तसर सी इबादत को दर्जे कबूलियत में जगह अता बारे लहा तुम्हें बारे को सवाब है तुम्हारे इल्म करार दिया है बारे लहा हम सबको दरबारे से नकीब तक इल्म हासिल करने की तौफीक अता रोजा है सब उनके आवाज़ में शामिल फरमा।